जब से तूने मुझे दीवाना बना रखा है, संग हर शख्स ने हाथों में उठा रखा है। उसके दिल पर भी कड़ी इश्क में गुजरी होगी, नाम जिसने भी मोहब्बत का सजा रखा है। पत्थरों आज मेरे सर पे बरसते क्यों हो, मैंने तुमको भी कभी अपना खुदा रखा है। अब मेरे दीद की दुनिया भी तमाशाई है, तूने क्या मुझको मोहब्बत में बना रखा है। पी जा अयाम की तलखी को भी हंस कर नासिर, गम को सहने में भी कुदरत ने मजा रखा है।